checked. स्वागत है आप सबका दोस्तों टेक विद विशाल यूट्यूब चैनल पर। मैं आशु आ गया हूँ Desktop. एक वीडियो के साथ जिसमें मैं आपको बताऊंगा एनवीडीए का एक बढ़िया ऐड ऑन जिससे आप जो टॉकबैक इस्तेमाल करते हैं उसका जो साउंड आता है जब आप किसी चीज़ को टच करते हैं तो एक साउंड इफेक्ट आता है ना, वो कैसे एनवीडीए में लाए। इसलिए एनवीडीए में ये चलता है। Savart. OBS. Review. अब कोई आइकन का नाम ही नहीं लेता, सिर्फ साउंड में से अब बोल देता है कि आए वो आइकन। हमें साउंड भी चाहिए तो कैसे करें। नए कंप्यूटर यूज़र्स के लिए सबसे ज़रूरी है नए कंप्यूटर यूज़र्स के लिए, इसलिए वो पहले टॉकबैक चला चुके हैं। तो बेकार की बातें बंद करते हैं और स्टार्ट कर देते हैं वीडियो। आप तब तक चैनल को सब्सक्राइब कीजिए प्यार से और लाइक प्रेस कीजिए और शेयर कर लीजिए सारे के सारे दोस्तों को जो नए एनवीडीए में आए हैं। और चलो शुरू करते हैं। इसके लिए एक एड ऑन आता है, उसे हमें इंस्टॉल करना पड़ता है जिसका नाम है नेविगेशन साउंड इफेक्ट। तो उसे इंस्टॉल करते हैं उसके लिए आपको एनवीडी मेन्यू में जाना पड़ेगा। NVDA+N दबा के NVDA menu. डाउनलोड प्रेस करते हैं। Preferences. Tools sub menu T. अंदर जाएंगे, View log L. Speech viewer S. डाउनलोड जाएंगे, Braille viewer B. Add-on store. इसमें एंटर दबा देते हैं। Add-on store. Installed at. हाँ, यहाँ पहले इंस्टॉल एड ऑन आएगा, आपको टैप करना है Description. और टैप करना Actions है। button all. टैप Other details. टैप Install from external close button. टैप। Tab control. Installed add-ons tab selected. अब ये टैब्स आ जाएगा, आपको सिर्फ अब राइट एरो दबाना है। Updatable add-ons tab select. Available add-ons tab selected. हाँ, राइट एरो करते करते यहाँ आना है आपको टैप की दबाना है। Channel. Combo box stable. फिर टैब Include incompatible फिर add-ons टैप checkbox not checked alt. Search. Edit alt plus S टैब plane. दबाना है। Available add-ons. List. Blue. 10D. हाँ, सबसे पहले आपको 10 डेटा एप्लीकेशन ये एक ऐड ऑन दिखेगा, इसे इग्नोर करना है। आपको सीधा एन दबा देना है यहाँ आके। Now. ए, Available version. January. हाँ, अब आपको डाउन एरो दबा दबा के जाना है। Navigation sound हाँ, effects. ये रहा नेविगेशन साउंड इफेक्ट। Available version. 1.5.0. Channel. Stable. Publisher. Ahmed Sami. Status. Available 67 of 146. हाँ, इसे आपको इंस्टॉल करना है। इसे इंस्टॉल करने के लिए एंटर दबाएंगे आप। हम एंटर दबा देते हैं, एंटर। Context menu. डाउन एरो। Install I. अब आपको ये इंस्टॉल आई में क्लिक करना है, तो मैं एंटर दबा देता हूँ इसमें। Add-on store. अब ये इंस्टॉल हो रहा है, हम कुछ सेकंड वेट करते हैं, ये डाउनलोड हो रहा होगा। तो तब तक अब कमेंट्स में बताइए आपको मेरी आवाज़ कैसे आ रही है, सब कुछ बढ़िया है ना। अगर मुझसे कुछ शिकायत है तो बोलिएगा। आप तब इंस्टॉल हो चुका राउंड हो चुका होगा, तो हम आराम से एस्केप बटन दबाते हैं। Add-on. Restart NVDA dialog changes were made to add-ons. हाँ, अब आपको यहाँ रिस्टार्ट का डायलॉग आ गया होगा, आप इसे रिस्टार्ट कर दीजिएगा। No button. Yes button alt यस में plus क्लिक Y. कीजिएगा। यस में मैं क्लिक कर रहा हूँ। हाँ, अब एनवीडिया रिस्टार्ट हो रहा है, कुछ ही सेकंड में हो जाएगा। हो गया। अब आपको विंडोज डी दबा देना है। मैं दबा रहा हूँ इसलिए मैं किसी और ही ऐप में आ गया लगता है। Folder view list. Rejuahmed.docs 14 of 19. अब आप डाउनलोड आप पे रोक करके सुनिए। Savar job demand. OBS ये आईफोन का जो आता है साउंड वो आ रहा है। Savar job demand. जो आईफोन का जो स्क्रीन रीडर है उसका नाम है पता नहीं क्यों भूल गया हूँ, उसी का साउंड आ रहा है अभी। OB. तो हमें तो टॉकबैक का चाहिए, तो वो भी ला के दिखाता हूँ। एनवीडिया मेन्यू खोलिए, NVDA menu. डाउन एरो, Preferences sub menu P. इसमें जाइए, Settings. S. सेटिंग्स में एंटर दबाइए, NVDA डाउन एरो। speech. मैं डायरेक्ट एंड की Braille दबा 3 of 20. Audio 4 of. Vision 5. Keyboard 6. Mouse 7 of 20. Review cursor. Input composition. Object pre. Browse mode. Document. Document. Windows OCR. Tesseract. Advanced. Tesseract. Navigation sounds 17 of 20. यहाँ आपको सेटिंग से नेविगेशन साउंड्स ऐसा कुछ मिलेगा, इसमें आपको टैप दबाना है। Navigation sounds property page. Select sound voiceover collapsed. हाँ, अभी मेरा वॉइस ओवर में है, तो अब आपका यहाँ होगा मेरा। Default. हाँ, डिफ़ॉल्ट में होगा आपका। मेरा पता नहीं वॉइस ओवर में कैसा पहुँच गया। तो डिफ़ॉल्ट में
इसका अपना खुद का एक साउंड इफेक्ट आता है, वो है इसके नीचे आता है। KF, ये KF है, ये पता नहीं क्या है। talkback, हाँ, ये रहा हमारा टॉक है, तो इसे हम सेट कर लेंगे। say roles not टैब दबाना है checked, आपको यहाँ, और से रोल से लगाई, ये पता नहीं क्या है, say states checked, ये भी अजीब सा है। navigation sounds checked, हाँ, इसे तो ऑन रखना ही है, इसके बिना मतलब इसे ऐसे मतलब ये इसी के लिए तो इंस्टॉल किया है, तो इसे हमेशा ठीक रखना। keyboard typing sound checked, हाँ, ये कीबोर्ड टाइपिंग साउंड भी प्रोवाइड करता है। आप जब कीबोर्ड में कुछ टाइप करते हैं तो आपको आवाज भी आएगी उस चीज की। enable typing sound in text boxes only checked, तो इसे आप चेक कर सकते हैं, मैंने इसे चेक कर रखा है। इसे अनचेक करने से हर जगह आप कीबोर्ड में टाइप करोगे तो आवाज आएगा, और इसे आप चेक मारेंगे तो जहाँ आप सिर्फ एडिट बॉक्स होगा वहाँ टाइप करने पर ही कीबोर्ड की आवाज आएगी। select typing sound iPhone, 1 blue switch, ये वन ब्लू स्विच में डिफॉल्ट है, 2 red switch, ये भी एक है। 3 brown, Android keyboard 1, हम एंड्रॉइड कीबोर्ड में ही रख देते हैं। open sounds folder, ऐसा आपके यहाँ ओपन साउंड फोल्डर पता नहीं क्या है, donate, डोनेट कर सकते हैं। OK, ओके है, cancel, कैंसिल भी है। apply Alt plus A, अप्लाई में आपको क्लिक करना है। categories, list, navigation sounds, बैक जाते हैं, OBS आप 3, सुन सकते हैं। देखो डेस्कटॉप में जाता हूँ। हाँ, folder view list, OBS Studio 16 of 19, Sahar job de, Regium, letter A, GP sec, GG, fee remainder for, certificate, आप देख सकते हैं Google Earth Pro 17 of 19, ये टॉकबैक का ही साउंड है। हम नोटपैड ओपन करके वो साउंड भी सुना देते हैं कीबोर्ड का टाइपिंग का। रुको, नोटपैड ओपन करते हैं। start window, search box, NVDA, app, press right to switch, डाउन note, होगा, best match, notepad, ये up, नोटपैड 00131, 0013110031776, ये क्या गया। OBS 30.0, रुको दोबारा करते start हैं। win, notepad, हाँ, आ app, गया। notepad, update.txt, notepad, text edit, 00, ये मैं टाइप कर रहा हूँ, आप आवाज सुन पा रहे होंगे। तो यही है इसका है, तो बंद करते हैं ये सब। OBS 3, तो यही इसका शानदार चीज़ें हैं, और आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। इसमें आपको बहुत सारे साउंड्स आते हैं, आप देख लीजिएगा। तो यही आज की वीडियो के लिए थी। start virtual, stop recording checked. तो उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, और मैंने बहुत मुश्किल से वीडियो बनाई है, पता नहीं कैसे कैसे चीज़ें की है। और आपको पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा सारे दोस्तों को, और गुड बाय, जय हिंद।